अस्सलाम गाइस और वेलकम बैक टू माय न्यू अनदर व्लॉग। सो गाइस, जैसा कि आप देख रहे हैं मुस्तफा कुरैशी व्लॉगर, कल आपको कहा था कि व्लॉग आएगा। व्लॉग आ गया गाइस। मैंने आपको कहा भी था कि व्लॉग आएगा। तो गाइस व्लॉग तो एकदम मस्त आ चुका है। तो गाइस हम उसने फुल ट्रैक लेके आए गाड़ियों का। आप ट्रैक चेक करो, कहा था ना कल ट्रैक आएगा। तो गाइस आप ट्रैक देख कर हैरान हो जाओगे तो ये वाली गाड़ी इस ट्रैक को कैसे पार करेगी, लेकिन नहीं, ये वाली गाड़ी ट्रैक को पार ज़रूर करेंगी। तो गाइस देखें ट्रैक। ओए सबसे पहले आप ये देखो। ओ भाई साहब, आपको लग रहा होगा ट्रैक थोड़ा आसान है, लेकिन ये अभी तक का सबसे मुश्किल ट्रैक है जितने भी हमने ट्रैक बनाए हैं। तो गाइस ये अभी तक का सबसे मुश्किल ट्रैक है जितने भी हमने ट्रैक बनाया। और इधर गाड़ियाँ अपनी देखिए गाइस ये असगर की कार, ये देखो। चलो गाइस तो फिर गाड़ियाँ लाइन अप करते हैं। चलो ये असगर गाड़ियाँ लाइन अप कर, तो गाड़ियाँ लाइन अप कर यार। क्या कर रहा है? बस चेक करते हैं गाड़ी कर सकती है। हो वैसे कर लेंगी क्योंकि पीछे से बहुत स्पीड में आ रही होंगी। कहा था ना कर लेंगी गाइस। ये गाड़ी जो है ना, ये तो कोई अंत गाड़ी है गाइस। रंग चेक करें इसका। चलिए यार गाइस कर लाइन अप कर और सारी गाड़ियाँ आने दे गाइस। यार आप व्लॉग को रिस्पॉन्स नहीं दे रहे, व्लॉग को रिस्पॉन्स दो, ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज़ लेके आओ ताकि हम आपके लिए नए नए व्लॉग लेके आएँ गाइस। अब आपको मैंने कहा था कि ना कार्ड्स का न्यू बॉक्स आएगा, इसलिए कार्ड्स का न्यू बॉक्स आ गया। जल्दी करिए, कर दे यार, वो कर दे गाइस। देखिए 2 मिनट अभी ट्रैक दिखाता हूँ दोबारा से। कितना ट्रैक है, अब कार चेक करें अब बस। गाइस हफ्ते तक आपका एक और डब्बा नया आ जाएगा। सारी कार्ड्स लगा दी हैं इसमें। देखिए गाइस पूरी चोरिस्तान जीप रैली लग रही है, वहाँ से शुरू हो रहे हैं। ये देखिए गाइस 2 लाइन। आप शुरू करूँ? हाँ यार चल शुरू कर गाइस। अब आ रहा है ऑरेंज फोर्ड ड्राफ्टर। ओ गाइस उधर चला गया। बच गया। यहाँ से तो पार कर लिया था, बहुत तेज आ रहा था, ऐसे करके ऐसे आया और फिर ऐसे करके आगे गया। ये इधर ना जाए ना बस। चल मैं इधर से बैठ के बनाता हूँ व्लॉग ताकि किसी गाड़ी को जाने ना दूँ। ये हार गई ना। हाँ यार गाइस फोर्ड ड्राफ्टर ही हार गया। जितनी स्पीड से आ रहा था ना, जीतना चाहिए था। कंट्रोल हो गया। ओ गाइस पूरा कर लिया ट्रैक। गाइस चेक करें, फिर ये होती है कार्स गाइस। जो कार जीतती रहेंगी उन्हें यहाँ खड़ा कर जाएंगे गाइस। इस कार ने ट्रैक पूरा किया। कल यही कार शायद जीती थी गाइस। देखते हैं ये क्या करती है। ओ गाइस कल्टी, काफ़ी गाड़ियाँ कल्टी हो रही नहीं। चल यार अगली पेज। ओ भाई चांस मिलेगा। गाइस 4थे नंबर की गाड़ी आ रही है। देखते हैं क्या करेगी ये गाड़ी। ओ गाइस शुरू में ही कल्टी, ये भी लुसड़ी थी गाइस। यार यूँ करना, उसी इसके ऊपर। हाँ गाइस ये गाड़ी भी लुसड़ी थी। इसको चांस मिलेगा? नहीं मिलेगा। चल दे देते हैं यार चांस। मैंने इसे ही पकड़ा और दोबारा से कल्टी गाइस। इसकी किस्मत में ही कल्टी लिखी है गाइस। अभी तक इनके ग्रुप की एक गाड़ी है जो जीत चुकी है भाई। तो अभी तो काफ़ी कार्स पड़ी हैं। ओ गाइस ये भी मुड़ गई है। इसके अभी बस की बात नहीं है जीतना गाइस। जीतना कोई आसान बात नहीं है, बहुत मुश्किल ट्रैक है। लेकिन जो वो गाड़ी थी गाइस दोबारा आ रही है गाड़ी। ओ गाइस गाड़ी आई तो सही लेकिन चढ़ा नहीं गया। इस गाड़ी का फ्यूल ख़त्म हो गया, गाड़ी में पावर ही नहीं है।
ना भाई, पावर नहीं है गाइस गाड़ी में। जो गाइस पावरफुल गाड़ी है ना वो है ये। चेक करें गाइस। और गाइस एक और गाड़ी आ रही है। ट्रैक से उतर के इधर आ गई है ये तो। चल भाई गाइस जा यार, जल्दी जा। गाइस अभी तक सिर्फ एक गाड़ी ने ट्रैक पार की है। और गाइस इसे देखते हैं, पक्की बात है ये तो कारदानियाँ करेगी गाइस। और गाइस फुल वो है ये तो, जहाज़ है ये तो। इससे चला ही नहीं जाएगा जहाँ तक मेरा ख्याल है। ओ भाई साहब, ओ भाई साहब, ओ भाई साहब, भाई साहब कहाँ जा रही है गाइस? इसने ट्रैक ही पूरा नहीं किया। ट्रैक से जो गाड़ी उतरती है ना वो मुझसे गाइस ये ट्रैक दिया हुआ है। गाइस इंजन ही फेल। गाइस अभी ऐसी है ना गाइस। देखिए अब आ रहा है फोर्ड रैप्टर। ओ भाई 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 ये क्या था गाइस? ये भी फुल ड्रिफ्टिंग फोर्ड रैप्टर है गाइस। कोई कोई गाड़ियाँ होती है जो सीधी चलती हैं, वरना ज़्यादा गाड़ियाँ ना ड्रिफ्टिंग ही करती हैं। ओह पीछे गाइस फोर्ड की लाइन लगी हुई है गाइस। कितनी कार्स थी जिसमें अभी तो। ये क्या भाई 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 भाई, ओ भाईजान वापस मुड़ गया। ये तो गाड़ी थी, क्या था ये भाई? गाड़ी वापस मुड़ गई। ओ बस कहाँ जा रहा है भाई? गाइस अभी तक एक गाड़ी ने राउंड कंप्लीट किया है। क्या सिस्टम हो रहा है गाइस? 3 फोर्ड थे, तीनों ने राउंड कंप्लीट नहीं किया, 2 ने किया है। अभी ये कर आ रहा है एक। ओ गाइस ये आएगा असल तो इंशाल्लाह। ओ गाइस कल्टी कल्टी हो तो गाड़ियाँ हो जाती हैं चलती चलती ना। गाइस ये देखें, इसको यहाँ से चलाते हैं। उधर कहाँ जा रहा है? चल यार पकड़ी ने काफी डाले हैं तो आउट हो चुके हैं। एक ही गाड़ी आई है यार, हैरानी की बात है। वो भी कोर्सा गाइस इसने भी ट्रैक पूरा नहीं किया। देखिए गाड़ियों की लाइन कैसे लगी हुई है। इतनी गाड़ियाँ होती थी ऐसे चली थी। ओए ऐसे देखो गाड़ी के गाइस मैंने इसको बेचारे को ऐसा बना दिया। और गाइस इसके बाद से अब 2 कार्स रह जाएंगी। नहीं 3 कार होती है। ओए गाइस इसमें भी ज़्यादा गली। ये गाड़ी है गाइस जो असल है ना। चल यार गाइस ये फोर्ड आ रहा है अभी। हाँ और नहीं फोर्ड नहीं है। वो इसके ऐसे आ रहा था। दोबारा भेज यार, दोबारा भेज, इसको भी चांस देंगे हम। ये गाड़ी इधर से पहले नीचे उतर गई और इधर आकर रुक गई तो उसको चांस मिलेगा। चल यार जल्दी। ओए गाइस उसने फ़ायदा हुआ चांस देने का भी। गाइस लास्ट कार आ रही है। नहीं ये भी इसकी तरह ही है। चांस मिल सकता है इसको। चांस नहीं देना। दिखाओ यार चांस मिलना चाहिए। नहीं मिलना चाहिए। दूसरी चला यार। हाँ इसका को ना ब्लॉग नहीं शूट करने आता इसलिए, वरना कार मैं चलाता है। एलियसर की अपनी गाड़ी है, इसने भी नहीं फोर्ड कर चेक करेगा। सिर्फ इस टाइम मेरी गाड़ी जीत चुकी है। गाइस अगले व्लॉग में 1-2 गाड़ियाँ आपको फुल अल्ट्रेशन मिलेंगी। इसी के साथ गाइस व्लॉग पूरा हुआ। व्लॉग को लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर एंड डोंट फॉरगेट टू प्रेस द बेल आइकन। और 2 मिनट गाइस ये ट्रैक दोबारा से देख ले और विनर गाड़ी भी देख ले। इस गाड़ी की शान ही अलग है गाइस अब ये वाली भी फिर देख से ले। चला के देखो इसको एक दफा। सो फिर से चला के देखते हैं जो जीती है। चलो ओ कल्टी